हाँ, हेलो फ्रेंड्स। आप लोग का हमारे चैनल चंदन टेक्नोलॉजी में स्वागत है। आज हम लोग एक कमाल का फीचर सीखने जा रहे हैं। ठीक है ना। जैसे कोई चीज़ हमको टाइपिंग करना होता था तो उसके लिए हमको कीबोर्ड का ज़रूरत होता था। ठीक है। उसके लिए हम लोग इसे टाइपिंग करते थे, है ना। लेकिन हमारे लैपटॉप या कंप्यूटर में एक ऐसा फीचर्स रहता है जो कि हम लोग को पता नहीं रहता है ना। मतलब उसमें हम लोग माइक का यूज करके, है ना, जो भी हम बोलेंगे, है ना, वो खुद ब खुद टाइप कर देगा। इसको टाइप करने का कोई जरूरत नहीं। ठीक है। तो ये फीचर सिर्फ विंडोज 10 और विंडोज 11 में ही उपलब्ध है। ठीक है। अभी तक तो चलिए आइए हम लोग जानते हैं कि वो फीचर्स क्या है। ठीक है ना। और उससे हम लोग काम कैसे करते हैं। तो उस फीचर्स का नाम है वॉइस टाइपिंग। ठीक है ना। उस फीचर्स का नाम है वॉइस टाइपिंग। ठीक है। तो चलिए हम लोग आइए उसको यूज करते हैं। ठीक। तो देखिए, वॉइस टाइपिंग खोलने के लिए जैसे हमको कुछ भी लिखना है तो उसके लिए हमको या तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ओपन करना पड़ेगा या तो नोटपैड ओपन करना पड़ेगा। ठीक है ना। तभी ना हम वहाँ पे कुछ टाइप कर पाएंगे। तो चलिए हम लोग माइक्रोसॉफ्ट वर्ड खोल लेते हैं। देखिए हम लोग माइक्रोसॉफ्ट वर्ड खोल लिए। ठीक है ना। तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हम लोग खोल लेते हैं। ठीक सर। ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड मेरा है, ये ओपन हो गया। चलिए इसको ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स इसको हम बड़ा कर लेते हैं। ठीक है। ये मेरा ओपन हो गया। थोड़ा सा हम इसका जो फॉन्ट का साइज होता है उसको भी हम लोग बड़ा कर लेते हैं। चलिए हम लोग 28 कर लिए। ठीक है। अब हम लोग पहले हम लोग इस फीचर्स को एक्टिव करेंगे। ठीक है। तो इसका एक शॉर्टकट कीज होता है, देखिए, है ना, विंडोज और प्लस एच जब हम लोग प्रेस करेंगे, देखिए विंडोज और प्लस एच जब हम लोग प्रेस किए तो यहाँ पे देखिए आ गया वॉइस टाइपिंग का थे। ठीक है ना। यही वॉइस टाइपिंग का सेटिंग है। ठीक है। देखिए यहाँ माइक शो कर रहा है, यहाँ पे सेटिंग शो कर रहा है। ठीक है ना। यहाँ पे लिख रहा है वॉइस टाइपिंग इज नॉट सपोर्टेड इन दिस टेक्स्ट बॉक्स, है ना। ये सब ऊपर वाला टेक्स्ट बॉक्स रहेगा तो वॉइस टाइपिंग सपोर्ट नहीं करेगा। तो इस पे हम लोग क्लिक करेंगे, अब हट गया। अब देखिए सपोर्ट करेगा, अब वो चीज नहीं लिखेगा। देखिए हम लोग दबाए विंडोज और प्लस एच दबाए, देखिए, है ना। अब लिख रहा है मेक श्योर योर माइक्रोफोन इज ऑन देन ट्राई अगेन, है ना। तो क्या बताए थे, इसके लिए आपको एक माइक का जरूरत पड़ता है ना। उसी से ना हम लोग बोलेंगे तो ये लिखेगा। ठीक है। हमारा कंप्यूटर जो सुनेगा तो वो माइक के थ्रू सुनेगा। तो चलिए हम लोग माइक यूज करते हैं ना। ये हमारा बोया का माइक है। ऐसे तो बोया का माइक जनरली बिना कनेक्टर का कनेक्ट नहीं होता है। ठीक है ना। तो हम लोग बोया का माइक यूज करने जा रहे हैं लैपटॉप में। एक मेरा बोया का माइक है तो चलिए हम लोग इसको इंसर्ट कर लेते हैं। चलिए बोया का माइक हम लोग कनेक्ट कर लिए। ठीक है। देखिए हम लोग बोया का माइक कनेक्ट कर लिए हैं। ठीक है ना। ये मेरा माइक है। चलिए इस पे हम लोग कट कर देते हैं और फिर से लाते हैं विंडोज प्लस एच। ठीक है ना। देखिए विंडोज प्लस एच लगाए। अब यहाँ पे कुछ नहीं शो कर रहा है। देखिए लिसनिंग लिख रहा है ना, मैंने सुन रहा है। ठीक है। यहाँ पे मेरा सुन रहा है। देखिए यहाँ पे अच्छे भी कर रहा है ना, ब्लिंक कर रहा है। जब माइक से आवाज आता है तो ब्लिंक करता है ना, वैसे ही ब्लिंक कर रहा है। ठीक है ना। तो चलिए हम लोग कुछ बोलते हैं और देखते हैं कि ये लिख पाता है या नहीं लिख पाता है। ठीक है ना। तो हम लोग बोलते हैं, देखिए, गाय हमारी माता है। ठीक है। देखिए हमारा इंग्लिश में लिख रहा है। ठीक है ना। इसको हम लोग, ठीक है, इसको हम लोग हिंदी में भी कर सकते हैं। ठीक है। तो देखिए पहले इसको हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से माइक इसको पहले कट कर देते हैं। ठीक है ना। इसको हम लोग, चलिए सब सेलेक्ट करके डिलीट कर देते हैं। ठीक है ना। चलिए डिलीट हो गया। ठीक है। अब जैसे हमको लिखना है इंग्लिश, हिंदी हिंदी में लिखना है। तो हिंदी में लिखने के लिए देखिए इधर, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। भाषा चेंज करने के लिए विंडोज और प्लस, विंडोज को दबाए हुए रहिएगा और शिफ्ट की दबा करके छोड़ दीजिएगा। ठीक है ना। तो देखिए यहाँ बगल में भाषा का ऑप्शन आ गया, देखिए हिंदी इंग्लिश, है ना।
ये सब जो भाषा वही आएगा जो आपने सेव कर रखा है। सेव कहाँ से कर दे वो भी हम बताएंगे। तो देखिए यहाँ हम हिंदी में टाइप करना चाहते हैं तो हिंदी है ना सिलेक्ट कर लिए, ठीक है। अब ये हिंदी सिलेक्ट हो गया। अब देखिए हम लोग अपना वॉइस टाइपिंग फीचर फिर से लाते हैं स्क्रीन पे, देखिए है ना, विंडोज और +H दबाएं, आ गया। चलिए अब बोलते हैं, ठीक। गाय हमारी माता है। ओके, इसको हम बड़ा कर लेते हैं, पहले फाउंट का साइज बड़ा कर लेते हैं। इसको हम लोग फिर से एक्टिव कर लेते हैं। गाय हमारी माता है। देखिए वहां पे लिख के आ रहा है ना, देखिए हम बोले देखिए वहां पर तो वो भी लिख दिया, ठीक है ना। लेकिन इसमें एक चीज और क्या है, यदि आप बैक स्पेस दबा रहे हैं, देखिए हम इधर देखिए बैक स्पेस दबा रहे हैं तो हमारे माइक वाले फीचर्स पे देखिए माइक का जो आइकॉन है इस पे फिर से क्लिक करना होगा, तब ये वॉइस टाइपिंग शुरू करेगा, ठीक है। इसके 4 पैर होते हैं। इसके 4 पैर होते हैं। इसके 2 सींग होते हैं। इसके 2 आँख होते हैं। इसका एक पूंछ होता है। ये दूध देती है। ये घास खाती है। इसका बछड़ा बड़ा होकर बैल बनता है। हाँ तो देखिए हम लोग अभी तक के जो भी है ना बोला, यहाँ से हम लोग अभी कीबोर्ड का यूज नहीं इस्तेमाल कर रहे थे। कीबोर्ड यहाँ देखिए पड़ा हुआ था टेबल पे, ठीक है ना। सिर्फ हम लोग माइक के थ्रू बोल रहे थे ना। इसको आप लोग भी अपना कंप्यूटर में ट्राई कर सकते हैं, ठीक है ना। ऐसा कुछ गलत चीज नहीं है, क्योंकि जो कि हम ऐसा कुछ है। तो देखिए ये सारा चीज टाइप कर दिया हमको। हालांकि हिंदी टाइपिंग नहीं आता है, इंग्लिश टाइपिंग आता है, हिंदी टाइपिंग नहीं आता, ठीक है ना। तो देखिए हम लोग हिंदी भी टाइप कर लिए, ठीक है। अब देखिए एक चीज और है कि यहाँ से आप लोग चाहिएगा तो इसको सेलेक्ट करके यहाँ राइट क्लिक किए, है ना। इसको हम लोग पढ़ भी सकते हैं, देखिए रीड अलाउड, देखिए पढ़ेगा। यहाँ से रीड अलाउड पे क्लिक करेंगे ना तो ये पढ़ेगा इसको। एक मिनट, देखिए कर्सर यहाँ ले जाना पड़ेगा, है ना। कर्सर यहाँ ले जाना पड़ेगा। कर्सर नीचे में था, देखिए रीड अलाउड कर दिए हैं, है ना। ये हमारा माइक लगा हुआ है इसलिए आवाज नहीं आ रहा है, ठीक है ना। वो देखिए बारी बारी से शब्द पे जा रहा ना, है ना। फिर देखिए इसके 2 आँख होते हैं। इसका एक पूंछ होता है ना। माइक जब हम कनेक्ट है, ठीक है ना, तो ये बाहर आवाज नहीं आ रहा है, ठीक है ना। आपत्ति करेगा माइक, जब डिस्कनेक्ट कीजिएगा तो ये लाउड करके पढ़ेगा, बोल बोल कर। जैसे इसके 4 पैर होते हैं जैसे हम बोल रहे हैं ना, वैसे ये भी पढ़ेगा, ठीक है। तो चलिए एक तो ये हो जाता है। दूसरा क्या है कि यहाँ से कनेक्ट सिलेक्ट करके यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है, यहाँ पे ट्रांसलेट भी कर सकते हैं इसका। ये हिंदी में लिखा हुआ है, इसको इंग्लिश में करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ट्रांसलेट का ऑप्शन आ जाता है। देखिए यहाँ पे ट्रांसलेट हो गया, ठीक है ना। हम पहले से सिलेक्ट किए हुए ये हिंदी है, इसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करना, देखिए, ठीक है। इसके 4 पैर होते हैं तो देखिए लिखा हुआ इट हैज 4 लेग्स, ठीक है ना। इसको यहाँ पे भी ला सकते हैं, देखिए इसको सारे इसको सारे को सिलेक्ट कर लेते हैं। देखिए सारा सिलेक्ट कर लिए, ठीक है ना। अब इसको यहाँ पे ड्रैग करके इसे यहाँ पे भी ला सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे भी देखिए ले आए।
ये यहाँ से देखिए ऐसे था। अब इसको यदि जैसे देखिए छोटा है, इसको फिर सेलेक्ट करके बड़ा भी कर सकते हैं, ठीक है ना। इस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए फॉन्ट का साइज 10.5 है, इसको सिलेक्ट कर लिए, देखिए बड़ा भी हो जाता है, ठीक है। देखिए ये जो हिंदी में लिखे थे वो अब इंग्लिश में हो गया, देखिए है ना। इसके 4 पैर होते हैं, तो देखिए लिखा हुआ है इट हैज 4 लेग्स। इसके 2 सींग होते हैं, तो इट हैज 2 हॉर्न्स, है ना। देखिए आ रहा है, इसके 2 आंख होते हैं, तो इट हैज 2 आईज। इसका एक पूछ होता है, तो है ना। देखिए पूछ का क्वेश्चन लिख दिया, क्योंकि ये रिजेक्ट करता है कुछ और, ठीक है ना। जैसे अथी में आप गूगल डिक्शनरी सपोर्ट करता है, ठीक है ना। तो जैसे क्वेश्चन का मतलब डालिएगा ना, तो प्रश्न भी आता है, पूछ भी होता है, उसके लिखता है ना। यही अगर पूछ लिखता ना ऊपर चंद्र बिंदु वाला जिसके ऊपर, तो ये टेल लिखता। फिर देखिए ए दूध देती है, इट गिव्स मिल्क, है ना। तो इस पे हम लोग ऐसे बच्चे को भी पढ़ाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। हिंदी को इंग्लिश, इंग्लिश को हिंदी, सब कर सकता है, ठीक है। टाइपिंग भी हम लोग जैसे बोल रहे थे, टाइप कर रहा था, तो इंग्लिश में भी यहाँ से देखिए हम बताए थे कि है ना, विंडोज को दबाए हुए रखेंगे और शिफ्ट की को दबाएंगे, तो यहाँ पे साइड में देखिए, यहाँ पे विंडोज और प्लस शिफ्ट की दबाए, तो देखिए साइड में यहाँ देखिए, है ना। देखिए यहाँ पे देखिए मेरा कर्सर हिंदी ऊपर में है, नीचे में इंग्लिश है। इंग्लिश इंडिया का है, इंग्लिश यूएस का है ना। सारा यहाँ पे जो सिलेक्ट करना है, हिंदी सिलेक्ट करेंगे तो हिंदी हो जाएगा। चलिए अब ये भाषा हम लोग सेट कहाँ से करते हैं, तो देखिए हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पे देखिएगा, ठीक है ना। सबसे पहले भाषा सेट करने के लिए, तो यहाँ जो हम लोग भाषा सेट किए हुए हैं वो यहाँ पे आ रहा है। कैसे आ रहा है, विंडोज को दबाए हुए रखेंगे या शिफ्ट की को दबा के छोड़ देंगे, तो भाषा यहाँ सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। जो हम लोग भाषा सेट किए हुए हैं, इसमें बहुत प्रकार का भाषा है, तो भाषा हम लोग कैसे सेट करते हैं। सबसे पहले जाएंगे सेटिंग पे, देखिए यहाँ सेटिंग पे हम लोग चलेगा। सेटिंग में देखिए एक अथी होता है, लैंग्वेज एंड, देखिए इसमें है सिस्टम में ब्लूटूथ डिवाइस में एक लैंग्वेज का ऑप्शन रहता है, लैंग्वेज एंड लोकेशन। रुक जाइए, कहाँ पे है हम, यहाँ पे है ना। यहाँ पे देखिए टाइम एंड लैंग्वेज करके है, ठीक है। टाइम एंड लैंग्वेज कर दिए। यहाँ पे देखिए लैंग्वेज एंड रीजन, इस पे क्लिक करना है ना। अब यहाँ देखिए ऐड ए लैंग्वेज, यहाँ पे ऑप्शन है। देखिए हम 3 भाषा सेलेक्ट किए हुए हैं, एक हिंदी है, एक इंग्लिश है, वो यूएस का हिंदी इंग्लिश है, एक इंग्लिश है वो इंडिया का इंग्लिश है ना। और भी आपको सिलेक्ट करना है, तो यहाँ से हम लोग देखिए ऐड लैंग्वेज पे क्लिक करेंगे, देखिए बहुत सारा ऑप्शन है, अरबिक है, और आपका ओमान का अरबिक है, कहाँ सब जगह का है ना। बहुत सारा भाषा है, देखिए चाइनीज वगैरह सब है, ठीक है ना। देखिए चाइनीज है ना। ये चाइनीज कहाँ का है, सिंगापुर का है। ये हांगकांग का है। ये चाइनीज कहाँ का है, मकाओ का है। ये चाइनीज है लेकिन ताइवान का है ना। जो भी है, किसी भी भाषा को हम लोग क्या करेंगे यहाँ से जैसे हम लोग चाइना का, हम लोग सिंप्लीफाइड चाइना है ना, चाइना का हम लोग तो इस पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे, है ना, और इंस्टॉल कर देंगे, तो इसका फीचर्स भी इंस्टॉल कर देगा। देखिए यहाँ से सारा चीज डाउनलोड हो रहा है, चाइनीज का जितना भी अथी है ना वो डाउनलोड हो जाएगा यहाँ से। और फिर हम लोग यहाँ पे चाइना भी, यहाँ पे जब क्लिक करेंगे ना, तो यहाँ पे चाइना का भी ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। लेकिन चाइना तो हम लोग को आता नहीं है, वो चौ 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 करके बोलता है वो लोग, है ना। हम लोग को जनरली सिर्फ हिंदी और इंग्लिश, है ना। हम लोग को टाइपिंग का जनरली 2 ही चीज करना जरूरत पड़ता है, या तो हिंदी में टाइपिंग करें या तो इंग्लिश में, ठीक है ना। तो हम लोग सीख गए कि कैसे वहां चेंज करते हैं। हम लोग सिर्फ बोलेंगे, है ना, और वो क्या करेगा, टाइप कर देगा, ठीक है। हम लोग को उच्चारण के गलती के वजह से थोड़ा सा ही कुछ गलत टाइप कर सकता है, ठीक है ना। वो हम लोग के उच्चारण में ही गलती होता है, ठीक है। ये गूगल डिक्शनरी को सपोर्ट करता है, जो सेम जैसा उच्चारण रहेगा वैसा ही यहाँ पे टाइप कर देगा। अगर कुछ ऐसा रहता है तो फिर बैक स्पेस दबा करके देखिए यहाँ पे आते हैं,
ठीक है ना। यहाँ पे हम लोग आते हैं, यहाँ पे हम लोग माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे आते हैं। चलिए, जैसे यहाँ पे था, अगर हम कुछ यहाँ पे देखे विंडोज प्लस एच कर रहे थे, ठीक है ना, विंडोज प्लस एच किए, यहाँ से देखिए हमने माइक बंद कर दिया है ना। यहाँ पे जब हम लोग कोई भी बैक स्पेस दबाएंगे तो फिर से हमको माइक्रोफोन पे क्लिक करना पड़ेगा, जिससे कोई सुधारने के लिए कोई चीज गलत हो गया उसको सुधार करके हम लिखें, ठीक है ना। फिर हम क्या करेंगे, उसको सुधारने के बाद फिर से हमको हम माइक के सिंबल पे क्लिक करना पड़ेगा, तब फिर माइक्रोफोन सुनेगा, ठीक है। जैसे देखिए करके बताते हैं। तो उसके पहले हम लोग, है ना, हम लोग भाषा को सेलेक्ट कर लेते हैं, भाषा इंग्लिश हमको, क्योंकि हिंदी तो आता नहीं है, ठीक है ना। तो देखिए यहाँ विंडोज दबाए और इसको दबा के छोड़ दिए, देखिए यहाँ भाषा आ गया, है ना, राइट नीचे कॉर्नर में। देखिए हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं इंग्लिश इंडिया, ठीक है। चलिए सेलेक्ट कर लिए। अब यहाँ से हम लोग माइक को ऑन करते हैं और देखते हैं। The cow is a the cow is a एक मिनट। The cow is a very useful animal. The cow gives us milk. देखिए हमारे गलत उच्चारण के वजह से, ठीक है ना, गलत उच्चारण के वजह से काऊ को देखिए लिख दिया काउसी, ऐसा कुछ है, ठीक है ना। ये हमारे अथी मुंह का अथी जो उच्चारण है उसको पकड़ता है ना। तो इसको हम लोग काऊ अथी कर दिए, काऊ लिख दिए, ठीक है। यहाँ पे भी इसको शुद्ध करके बाद में हम क्या लिख दिए, काऊ लिख दिए, ठीक है। अब हमको फिर से यदि ऑन करना पड़ेगा, फिर से ऑन करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम लोग इसको क्या करेंगे, इसका आइकॉन पे क्लिक करना पड़ेगा, तब हमारा माइक सपोर्ट करेगा, ठीक है। चलिए देखते हैं करके, ठीक है ना। अभी देखिए टाइप करेंगे तो नहीं होगा, ठीक है ना, अभी बोलेंगे तो नहीं लिखाएगा। देखिए द मिल्क में, है ना, मेक्स द मिल्क मेक्स अस हेल्दी एंड स्ट्रॉन्ग, देखिए वहां पे नहीं लिखा रहा, ठीक है। अब हम लोग इस पे क्लिक करेंगे। द काऊ हैज 4 legs. मिल्क मेक्स अस हेल्दी एंड स्ट्रॉन्ग। वॉइस टाइपिंग, लैपटॉप से एक्सटर्नल मॉनिटर कैसे कनेक्ट करें, कनेक्ट करें, कनेक्ट करें। चलिए ठीक है। तो हम लोग ऐसे वॉइस टाइपिंग का यूज कर सकते हैं। कुछ कुछ जो है हमारे मुंह के उच्चारण के अनुसार वो गलत लिख देता है, ठीक है। तो उसको सुधारने के बाद हम लोग इस पे हम लोग को क्लिक करना जरूरी रहता है ना, माइक्रोफोन पे क्लिक करेंगे तब वो फिर से लिखना चालू करेगा, ठीक है। धन्यवाद।